my YouTube channel, Theairgirl. If you're new, I'm Ritisha and today we are going to talk about that one product which has helped me so much in getting rid of my acne scars or the marks. So मुझसे बहुत लोग पूछते कि acne marks या scars हटाए कैसे. Obviously it is a very slow process, but एक चीज जिसके बारे में मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ा and उसके बारे में पढ़ के I was like I really need to try it. तो मैंने वो चीज़ ऑर्डर करी और वो है एक रोज़हिप ऑयल. अ लॉट ऑफ पीपल आर नॉट अवेयर कि रोज़हिप ऑयल एग्जैक्टली है क्या. सो लेट मी टेल यू अ लिटिल अबाउट दैट. बेसिकली रोज़हिप ऑयल का मतलब है जो आप एक रोज़ लेते हैं एंड व्हेन यू टेक आउट ऑल दी पेटल्स, जब आप सारे पेटल्स निकाल देते हैं उसमें जो बीच में वो बड टाइप की बचती है जिसमें वो अटैच्ड होते हैं, दैट इज़ रोज़हिप और रोज़हिप. सो उसका ऑयल जो होता है उसको रोज़हिप ऑयल बोलते हैं. सो मार्केट में बहुत सारे रोज़हिप ऑयल्स हैं, उसमें और भी चीज़ें ऐड होती है जैसे विटामिन ई, जोजोबा ऑयल और लाइक एनी अदर ऑयल. बट आई वाज लुकिंग फॉर दिस कोल्ड प्रेस्ड रोज़हिप ऑयल जो मुझे फाइनली मिला ऑन अमेज़ॉन एंड दिस इज़ द वन. सो वी टॉक अबाउट द प्रोडक्ट लेटर. आई विल टेल यू कि एडवांटेजेस क्या क्या होते हैं रोज़हिप ऑयल के. सो द रोज़हिप ऑयल कंटेन्स अ लॉट ऑफ विटामिन, बट द मेन विटामिन दैट इट हैज़ इज विटामिन सी एंड विटामिन ए. सो विटामिन सी आई एम श्योर हर लोगों को पता है कि कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है फॉर द स्किन एंड उसके बेनिफिट्स. सो ये रोज़हिप ऑयल में ऑलरेडी विटामिन सी है. यू डोंट नीड टू बाय एनी अदर विटामिन सी सीरम और एनी अदर विटामिन सी टोनर. विटामिन ए के जो बेनिफिट्स है वही हैं कि वो रिंकल्स हटाने में हेल्प करता है. इफ़ यू नो रेटिनॉल, रेटिनॉल हैज़ गॉट विटामिन ए इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो उसकी जगह भी आप रोज़हिप ऑयल यूज़ कर सकते हैं. विटामिन ए हेल्प्स इन रिड्यूसिंग हाइपरपिगमेंटेशन, mild to moderate acne and the wrinkles on your face. And rosehip oil is not only good for your skin, it is also really really good for your hair. So aap isko same rosehip oil ko you can use on your face and on your hair. So aap dono cheeze mein use kar sakte hain. Rosehip oil also helps in exfoliating and brightening up your skin, which I could really experience jab maine isko use kiya tha. People who are facing the problem of acne marks and scars, I would highly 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 recommend you guys to use this. So yep, this was all about the rosehip oil. So I have recorded few small clips from day 1 to day 7 just to tell you guys ki mujhe thoda bahut difference laga hai skin mein ya nahi, and even you guys would be able to see it. Chote chote clips hain, so I'll add them. If you want you can skip it, and end mein main sara day 1 ki picture aur day 7 ki picture dikhaungi, aur I'll try ki main har ek din ki picture aapko dikhaun so that you guys can really see the difference in my skin. So yes, you can have a look at the clips and I will see you at the very end of the video. Day 1 of using this rosehip oil, maine isse face wash kara hai with my regular face wash that I use. You guys can like see my few marks, acne marks, and like here. So let's see if this oil helps in reducing them, because yes, claim to karta hai. So I'm just going to take like 4 pumps. And I have not used any moisturizer, nothing on my face, and I will not even use anything because I want to give this oil a fair chance. I'm just sachi dekhna hai ki kaisa kaam karega. Color kuch aisa hai, sunhera sunhera. First impression of this oil is that I can feel the oil on my face, and it's not sticky but like it's a little greasy. I think it'll take time to get absorbed. It does not have a strong smell. बहुत ही कम स्मेल है जो रोज़ जैसी स्मेल है, उसके अलावा तो मुझे कोई स्मेल आई नहीं रही है. वो भी बहुत ज़्यादा ऐसे घुस के स्मेल कर रही हो तो जिनको फ्रेग्रेंस से प्रॉब्लम है आई थिंक उनके लिए अच्छा है ये ऑयल. गोइंग टू रब इट लाइक दिस. आई हैव ऑलरेडी वॉश माय फेस एंड जस्ट अपडेट, सुबह मैंने मेकअप किया था इसको अपने मॉइस्चराइजर के बाद लगाने के बाद, एंड माई मेकअप लुक्ड सो गुड, इट वॉज सो ग्लोई. सो आई एम थिंकिंग मैं अगर इसको कभी आगे मेकअप करूँगी तो आई विल मिक्स इट माई मॉइस्चराइजर, एटलीस्ट आई गेट दैट ग्लो. एंड मुझे लिटरली हाईलाइटर लगाने की जरूरत नहीं थी, इट वॉज दैट नाइस. सो दिस इज डे 3. मुझे थर्ड डे ये डिफरेंस लग रहा है मेरी स्किन में, लाइक आफ्टर द सेकेंड डे दैट माई स्किन फील्स अ लिटिल ब्राइटन अप. लाइक आई कैन सी इसमें थोड़ा सा ब्राइटनिंग इफेक्ट आया है मेरे फेस पे. आई एम श्योर इट इज़ बिकॉज ऑफ द ऑयल, एंड आई कैन सी द स्कार्स फेडिंग अ लिटिल. Guys saw the clips and
obviously you can't see bahut hi zyada difference in my skin because it was only for like 7 days, but I'll tell you ki maine personally kya difference dekha hai. This is not a sponsored video, so jo bhi main bolungi sach bolungi. To मैंने ऑब्वियसली डे सेकंड पे इतना कोई डिफरेंस नहीं देखा था, बट इतना ज़्यादा ब्राइटनिंग इफेक्ट था मेरे फेस पे द वेरी नेक्स्ट डे. एंड आई एम टॉकिंग अबाउट द सेकंड डे, सो आई वाज शॉक्ड. ऑब्वियसली मेरे मार्क्स पे तो एस्टेज कोई डिफरेंस था नहीं, बट माय स्किन फेल्ट सो प्लम्ड एंड सो ब्राइटन. एंड आई वाज लाइक ओके, इट वाज ग्लोइंग, इट वाज लिटरली ग्लोइंग. डे सेवन पे आते आते आई सॉ वो ब्राइटनिंग इफेक्ट तो था ही था, जब मैं सुबह उठ रही थी आई कुड रियली सी दैट इट वॉज ग्लोइंग. प्लस मेरे जो एक्ने मार्क्स थे थोड़े बहुत, दे वर ऑल्सो फेडिंग. लाइक ऑब्वियसली इतना ज़्यादा वास्ट डिफरेंस नहीं था, बट आई कुड सी अ लिटिल बिट ऑफ डिफरेंस इन माई स्कार्स. एंड दैट वॉज लाइक सो नाइस. आई वॉज लाइक ठीक है, आई रियली नीड टू एड दिस इन माई रूटीन. पीपल हु थिंक दे हैव गॉट ऑयली स्किन, डू नॉट वरी. ये ऑयल हाँ थोड़ा सा ग्रीसी हो सकता है, थोड़ा सा थिक है, एंड इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम टू गेट अब्जॉर्ब्ड, बट एक्ने नहीं होने वाला है. सो पीपल हु हैव गॉट सेंसिटिव स्किन, एक्ने प्रोन स्किन, ऑयली स्किन, डू नॉट वरी अबाउट द एक्ने, यू वोंट गेट एनी एक्ने. जस्ट टेक अ वेरी स्मॉल अमाउंट, रब इट ऑन योर हैंड्स एंड जस्ट पुट द ऑयल लाइक दिस. बहुत कम अमाउंट लगेगा एंड इट विल डू द वर्क. सो आई एम गोइंग टू सजेस्ट यू गाइज टू यूज कोल्ड प्रेस्ड रोजहिप ऑयल, ऐसा ऑयल जिसमें और सारे ऑयल्स मिक्स ना हो, ताकि ये ज़्यादा अच्छे से काम करे. एंड मुझे ये ही ट्राई करना था एक कोल्ड प्रेस रोजहिप ऑयल. आई फाउंड इट ऑन अमेज़न, आई विल लिंक इट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. बट दिस फॉर 321 रुपीज़ एंड द क्वान्टिटी दैट यू गेट इज 30 ml. ये मैंने इतने टाइम तक यूज़ करा है तब इतना यूज़ हुआ है सिर्फ, तो ये बहुत ज़्यादा चलने वाला है. जो ब्रांड है दैट इज़ नेचर्स एब्सोल्यूट. मैं बहुत सारे रोजहिप ऑयल देख रही थी एंड देन आई फाउंड दिस रोजहिप ऑयल जिसमें कोई और ऑयल एडेड नहीं है. It is cold pressed rosehip oil. It has got nothing else. Only cold pressed rosehip oil. It says. I love this rosehip oil. मैंने already इसको add कर लिया है अपने skin care routine में and I am loving the results. I will update you guys मेरे Instagram पे जैसे ही मुझे एक month हो जाता है, like one full month जब हो जाएगा इसको use करने का, I will show you guys result. थोड़े बहुत results आपने already इस video में देख लिए हैं. So people who are facing issues of acne marks, acne scars and dull skin, please add this into your routine and you will not regret it. Trust me, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इस प्रोडक्ट के साथ. And you are getting vitamin C, vitamin A, जो आपकी skin को चाहिए होता है, and सब कुछ आपको इसमें मिल रहा है. You don't need to add a lot of serums और ये सब अलग अलग use नहीं करना है, this is all in one. That is it. So let me know if you guys tried. Let me know in the comment section below if you have tried it and आपके क्या क्या results मिले हैं आपको इसको use करने के बाद. As I told you guys, I will surely update you on my Instagram. My Instagram handle is this. So you can follow me there and you can see the results. 30th day पे पक्का result डालूंगी कि मेरे skin पे कितना difference आया है इसको use करने के बाद. So stay tuned and do not forget to like, share and subscribe to my channel, Theairgirl.